तो फ्रेंड्स अभी अपने पास एक ड्रोन आया जो कि रिपेयरिंग के लिए आया है। जो सामने वाले कस्टमर थे उन्होंने खुद बनाने का ट्राई किया बट वो नहीं बना पाए, इसको प्रोग्राम भी नहीं कर पाए और उसके साथ साथ एक मोटर भी जला दी है। बट यार जब मेरे पास आया मैंने इसको खोल के देखा तो मैंने देखा कि इनने इसमें कुछ ये कोटिंग कर रखी है जिसकी वजह से मैं शोल्डरिंग नहीं कर पा रहा हूँ। और जो भी यार अगर आप लोग ऐसी कोटिंग करते हो, कॉन्फॉर्मल कोटिंग या फिर किसी भी चीज़ के लिए करते हो, तो प्लीज़ ध्यान रखना कि आपका जब ड्रोन एक बार पूरा रेडी बन जाए, ठीक है, जब आप उसको फ्लाई कर रहे हो, अच्छे से फ्लाई हो रहा है, उसके बाद ही जाके ऐसा कुछ करो। क्योंकि अभी इधर पे ड्रोन फ्लाई नहीं हो रहा है और ऊपर से इसमें कोटिंग लगी है, तो मैं इसको शोल्डरिंग से निकाल भी नहीं पाऊंगा। पता नहीं मैं कैसे इसको ठीक करूंगा। जैसे कि इस पीडीबी वाले में क्या है कि ईएससी आप इधर से भी कर सकते हो और ईएससी को उल्टा लगा के यहाँ से भी निकाल सकते हो। बट गाइस एपेक्स वाले फ्रेम में ऐसा नहीं है और इन्होंने ईएससी उल्टी लगाई है, जिसकी वजह से मेरे को शोल्डरिंग हटा के फिर मेरे को ईएससी को सीधा करके फिर से शोल्डरिंग करना पड़ेगा। बट इस वाली कोटिंग की वजह से ये काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगा। तो प्लीज़ अगर आपका ड्रोन पूरा प्रॉपरली फ्लाई नहीं हो रहा है तो उससे पहले ये सब चीज़ें ना ही करो तो ज़्यादा बेटर है। बाकी मैं इसको करता हूँ रिपेयर कैसे भी।